Namaskar and welcome to the Indian Idol Academy weekly newsletter. This is a video-based newsletter which is published every week for you to keep you updated about what's happening in the academy all around. So in this week's news, coming up is some exciting news about the city auditions happening for the Indian Idol Junior. Also some very exciting opportunities for your learners regarding digital auditions and the children's choir. But most importantly, we also have a message from the founder Sri Saurabh J. Sarkar, who will be addressing a very important issue faced by all the franchisees out there. So let's start with the first highlight, that is the auditions for Indian Idol Junior Season 2. Indian Idol Junior Season 2 shuru hone ja raha hai in June and uske main auditions already start ho gaya hai. Last week we had the main auditions in Kolkata and just as I speak now the main auditions in Delhi are underway, chal raha hai. To Kolkata ke auditions ka result bahut hi acha raha hai. Indian Idol Academy ke liye 5 of the kids from Indian Idol Academy One Junction in Kolkata have all qualified for going to Mumbai. As we speak, hume abhi abhi khabar aaya hai ki 3 kids from Lucknow, from our own junction in Lucknow, jo Sudhir ji chalate hain, wahan se 3 बच्चों को सिलेक्शन हो गया है मुंबई जाने के लिए. आई एम श्योर ऐसे और खबर आते रहेंगे. इट्स ऑल वंडरफुल न्यूज़ एंड वी कैन ओनली होप दैट ये बच्चे इंडियन आइडल एकेडमी के नाम रोशन करते रहेंगे और आगे बढ़ते रहेंगे. इट्स वेरी इम्पॉर्टेंट दैट हर टैलेंटेड सिंगर जो एस्पायर करता है टू गेट इन द शो पार्टिसिपेट्स इन द डिजिटल ऑडिशन एंड दे सबमिट देयर ऑडिशन डिजिटली ऑन सोनी लाइव. बिकॉज 12 किड्स who participate in the digital auditions will get a chance to go to Mumbai. So ye ek bada opportunity hai, make sure that you don't miss out on that. The last date for those entries is 17th of April, very few days left. You please make sure that you participate there. अभी अभी लास्ट वीक जब ऑडिशन चल रहा था तब एक बहुत अच्छा इंटीग्रेशन का थीम इंडियन आइडल एकेडमी कोलकाता में शूट हुआ है. सलीम जी खुद आए थे एंड एकेडमी से बच्चों को खुद चुन कर लेके गए एंड उनका ऑडिशन शो के ऑडिशन के साथ हुआ. सो दीज आर वेरी एक्साइटिंग टाइम्स फॉर द एकेडमी. लॉट ऑफ गुड थिंग्स आर हैपनिंग एंड आर गोइंग टू हैपन. आई एम श्योर यू ऑल आर गेटिंग रेडी एंड आप वो सभी कुछ कर रहे हैं जैसे कि जो ह्यूज डिमांड एक जनरेट होने वाला है बिकॉज ऑफ द शो उसको आप प्रॉपरली सपोर्ट कर सके, उसका भरपूर फायदा उठा सके इन योर ओन टेरिटरीज, इन योर ओन जंक्शंस. जैसे जैसे हम शो के तरफ बढ़ते रहेंगे और शो आगे बढ़ता रहेगा, एज मच एज इट विल बी अ सेलिब्रेशन ऑफ द विनर्स, इट विल ऑल्सो बी दुखदायी फॉर द पीपल हु गेट rejected at different stages of the show. Indian Idol Academy provides a wonderful platform to all these talented people who reach a certain stage of the show. Dekhiye jo ek part se fail hokar nikal jate hain show se, they are also all very talented. They are not rejects. They are actually selected people jo itna tak pahunche the. Unke liye Indian Idol Academy ek bahut mazboot platform deta hai. The Indian Idol Academy Children's Choir is really taking shape. The first chapter of the Indian Idol Academy Children's Choir in Kolkata is performing beautifully and unka performance, live performance is coming up on 15th April. They are performing live to the public and very shortly people from Indian Digital Superstar are coming and they are recording them and they most likely will be performing in Mumbai, hopefully, let's see. Moving forward, if the choirs perform well, they will also get a chance to perform in the show and in various other programs and functions all over India. And they will get the platform of Indian Idol Academy to showcase themselves, to shine. So, ye ek bahut bada opportunity hai. Make sure that people who do not get to the show do not feel depressed, do not feel rejected, but they feel that they have also been selected to perform in the choir. बहुत लोगों का ये प्रश्न आ रहा है कि हम इंडियन आइडल एकेडमी के म्यूज़िक डिस्कवरी प्रोग्राम में जो तालीम सेशंस होती है, मेन लेसन में एक गाना का 4 लाइंस दिया जाता है और तालीम में यही 4 लाइंस को एक महीना भर हम सिखाते रहते हैं, उसी को रिपीट करते रहते हैं. प्रश्न ये आता है लोगों के मन में, ये तो बड़ा बोरिंग प्रोसेस हो गया, बच्चा सीखने आ रहा है वो बोर हो जा रहा है, उसको क्यों ना हम
एक नए चार लाइंस देते हैं। ये जानना बहुत ज़रूरी है कि हम यहाँ पर शिक्षा देने के लिए बैठे हैं। वी आर नॉट हियर टू जस्ट प्रोवाइड एंटरटेनमेंट। स्टूडेंट बन के वो आ रहा है, वो एंटरटेन्ड होने के लिए सिर्फ नहीं आ रहा है। एंटरटेन होने का रास्ता अलग, शिक्षित होने का रास्ता अलग होता है। ये समझ के देखें दैट इन ऑर्डर टू लर्न एनीथिंग इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू प्रैक्टिस एंड कीप ऑन प्रैक्टिसिंग एंड रिपीटिंग द प्रैक्टिस। हमें याद आ रहा है मार्शल आर्ट्स का जो एक क्षेत्र है, फॉर एग्जाम्पल मार्शल आर्ट्स के एक बहुत बड़ा एक्सपर्ट शायद आप सब जानते हैं ब्रूस ली, वो एक बड़ा इम्पॉर्टेंट सीख हम सबको सिखा के गए हैं। वो कहते थे आई फियर नॉट द पर्सन हु हैज़ लर्नड 10,000 किक्स एंड हैज़ प्रैक्टिस्ड ईच ऑफ देम वंस, बट आई फियर द पर्सन हु हैज़ लर्नड ओनली वन किक एंड हैज़ प्रैक्टिस्ड इट 10,000 टाइम। कि एक ही किक को जो 10,000 टाइम्स प्रैक्टिस किया हो इससे वो डरते हैं, क्योंकि वो परफेक्शन तक पहुँच गया है। म्यूजिक आर्ट फाइन आर्ट्स ऑल फॉलोज द सेम पाथ। इफ यू वॉन्ट टू गेट एजुकेटेड यू हैव टू कॉम्प्रोमाइज ऑन बोर्डम। ऐसा बच्चा जो बड़ा जल्दी बोर हो जा रहा है उसमें ये गलत सीख सिखाया गया है कि वो एक्सपेक्ट करता है कि हम सीखने जाते हैं तो हम एंटरटेन होकर वापस आएंगे। देखिए एक्चुअली वो जब डीप में घुसेगा और जब उसको रिजल्ट मिलने लगेगा तब ऑटोमेटिकली उसको इंटरेस्ट आएगा सेम चीज़ की परफेक्शन की ओर जाने पर। आई वुड स्ट्रांगली रिकमेंड कि आप बच्चों को और उनके पेरेंट्स को ये गलतफहमी में आने ना दें कि हर वीक वो आएंगे और नया कुछ मटेरियल लेके जाएंगे, क्योंकि ये जो फोर लाइंस है आज मैं ऊपर आसमान नीचे, आज मैं आगे ज़माना है पीछे, ये चार लाइंस को परफेक्ट करने में एक महीना भी कम है। इसको प्रॉपरली सीखने में बहुत समय लगता है। ये इसमें बहुत सारी चीज़ें ऑफ बीट की जो एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है इसी को समझने में एंड उसको कम्प्लीटली मास्टर करने में सालों लग जा सकता है, तो एक महीना तो कम समय पड़ेगा। इट्स इम्पॉर्टेंट कि तीन महीने के बाद एक बच्चा जब एक गाना गा रहा है तो वो उसको परफेक्टली गाए। जो ये कोर्स को सजाए हैं वो बहुत कुछ जानते हैं, इसलिए इस तरह से सजाए हैं। ऑफ कोर्स ये भी सच है कि वी आर टेकिंग द फीडबैक सीरियसली। आप अपने स्टूडेंट्स को, अपने स्टूडेंट्स के पेरेंट्स को, गार्जियंस को ये समझाएं कि वो भरोसा रखे। आई एम श्योर एवरीवन वांट्स कि एक गाना परफेक्टली गाए और जब एक साल होते होते कम से कम चार गाना परफेक्टली गाए। सो फ्रेंड्स, वी विल ब्रिंग टू यू दीज न्यूज़ लेटर्स एवरी वीक विद मोर इन्फॉर्मेशन, सॉल्यूशन एंड आंसर्स, सो दैट वी स्टे कनेक्टेड एंड ट्यून्ड इन विद व्हाट्स हैपनिंग विद इंडियन आइडल एकेडमी ऑल ओवर द कंट्री।